In this video, we are going to start the electron potential of ion. Today, we are going to determine the electron potential of ion. So, title of your experiment is Determine the electron potential of ion. So, what is electron potential? What is electron potential? When metal is dipped in its own salt solution, suppose we are having this. For example, first we will see one metal. This is the copper rod, or you can call it as a copper electrode. This is your copper electrode. It is dipped in its own salt solution. Own salt solution means if this is copper rod, then you have to take the salt which consists of copper metal. So take CuSO4 solution. Okay. When metal is dipped in its own salt solution, that time two processes are taking place. One, metal having tendency to go into the solution by forming the ion. When they are coming into the solution, that time negative electrons are left on the electrode. Negative electrons are left on the electrode and positive ion is coming in the solution. Okay? Similarly, the ions which is present in the solution, they have tendency to go towards the electrode. That time, from the outside, positive layer is formed. Okay? So, positive layer is formed. Due to this double layer, due to that electric double layer, this is electric double layer, due to that electric double layer, potential is doubled. Can you see? Plus and minus. Due to this electric double layer, potential is developed. That potential we are going to call as the electron potential. Okay? That potential we are going to call as the electron potential. Okay? So, this electron potential, so we will see in detail. Electron potentials are two types. One is oxidation electron potential. And another is reduction electron potential. So when to say the oxidation electron potential and when to say the electrode is going under the reduction, we are getting the reduction electron potential. Okay? So we are going to see in detail. When this electrode have the tendency to lose the electron, that time we have to say oxidation electron potential. Okay? The tendency of electrode to lose the electron and to go into the solution, that tendency of electrode we are going to call as a oxidation electron potential. And the exactly opposite of that, reduction electron potential is that the tendency of electrode to gain the electron and get reduced, that tendency we are going to call as a reduction electrode potential. Okay? So, in today's experiment, what you have to do? Two beakers are given to you. Roughly, I am going to show in 1 minute. Two beakers are there. Okay? I am going to show the demonstration of this experiment also. Okay? Two beakers are there. Here, zinc electrode is taken and which electrode potential you have to determine? You have to determine the electrode potential of iron metal. Okay, so another beaker you have to take the iron Fe electrode. Okay, Fe electrode, it is dipped in its own salt solution. That own salt solution we have taken here FeSO4. FeSO4 is taken here. Here is the zinc rod. Zinc electrode, or we can call it as a zinc rod also, zinc electrode. It is deep in its own salt solution, that is the zinc sulfate solution. Okay. As we have to determine the electrode potential of this, we have to make the connection between these two. Okay? So, potential means we have to use a potentiometer to measure the potential developed between these two. Now,
whether the circuit is complete? No, only one way is there. From this source here, there should be the connection, and then there only potential should be determined. So for the electrical contact, or for the movement of ions or movement of electron, inverted U-shaped glass tube is used. Here you have to use the inverted U-shaped glass tube is used, and that tube, glass tube, it is called solid bridge. That inverted U-shaped tube, it is called the solid bridge. This salt bridge consists of the KCl or agar-agar gel. Okay, agar-agar gel or KCl is taken in that inverted U-shaped glass tube. Okay, when suppose this zinc, it is having the negative charge, and this Fe, it is having the positive charge. Now, this is one half cell and this is the other half cell. So how to represent this half cell? Zinc depleted zinc sulfate. So this is your one half cell. Okay? And this is another half cell, that is Fe in FeSO4. This is your another half cell. So this is zinc electrode. This zinc electrode is किसमें डील करने होता है? Zinc sulfate का solution इसमें हम लेने वाले हैं और उसमें हमें zinc का electrode dip करने वाले हैं. और ये inverted U-shaped glass tube जो दिखाई देती है, उसे क्या बोलते हैं? Salt bridge बोलते हैं. इस salt bridge में हमने क्या लिया है? In that salt bridge, we have taken the KCl और agar-agar gel. हमें क्या ले लिया है इसमें? KCl solution, potassium chloride और agar-agar gel. दोनों में से एक कौन सा तो solution? एक glass tube में, inverted U-shaped glass tube में ले लेगा. और ये दूसरा भी करें, उसमें क्या लिया है हमने? Ion का electrode, उसमें ion का ही salt solution लिया है. कौन सा लिया है? That is FeSO4. फेरस सल्फेट का सॉल्यूशन इस दूसरे बीकर में लिया है. ये जो हाफ सेल, इसे बोलते हैं ए हुआ एक हाफ सेल, ये दूसरा हाफ सेल. सो ए हाफ सेल का रिप्रेजेंटेशन कैसे होता है? झड़न, दैट सिंगल लाइन मींस इट इज डीप इन दैट झड़न SO4 सॉल्यूशन. ओके, दिस इज लिक्विड स्टेट, सो यू हैव टू राइट हियर एक्वियस, एंड दिस इज इन सॉलिड, सो यू हैव टू राइट हियर सॉलिड. दिस इज अनदर हाफ सेल. ये दूसरा हाफ सेल है, उसका प्रेजेंटेशन कैसा किया है? ये Fe है, सॉलिड है, सो यहाँ पे सॉलिड लिखने का इसमें डीप किया है FeSO4 सॉल्यूशन में, सो यू हैव टू राइट द एक्वियस सेल. ओके, ये हाफ सेल हो गया. पूरा सेल रिप्रेजेंट करो बोले तो कैसे लिखने वाले हैं? और पर एक बार यहाँ पे मुझे और एक बतानी है, जहां पे नेगेटिव साइन होता है वहां पे ऑक्सीडेशन रिएक्शन होती है, और जहां पे पॉजिटिव होता है वो होता है रिडक्शन. ओके, सो सेल रिप्रेजेंट करते वक्त हमें फर्स्ट ऑक्सीडेशन पर फर्स्ट टाइम लिखना होता है. फर्स्ट साइड को मींस लेफ्ट साइड को यू आर गोइंग टू राइट दी ऑक्सीडेशन रिएक्शन, एंड डोंट फॉरगेट टू मेंशन द चार्ज, सो यू हैव टू राइट द नेगेटिव चार्ज. दिस इज सॉलिड, दिस इज एक्वियस सॉल्यूशन. नाउ दिस टू वर्टिकल लाइन, व्हाट इट इंडिकेट? टू वर्टिकल लाइन, ये दो वर्टिकल लाइन क्या इंडिकेट करती है? कैसे कनेक्ट हुआ ए सेल और ए सेल? इसमें दोनों को कनेक्ट कैसे किया है? इज इनवर्टेड यू शेप से दैट टू वर्टिकल लाइन रिप्रेजेंट्स द सॉल्ट ब्रिज. ये जो दो वर्टिकल लाइन दिखाई देते ये क्या है? सॉल्ट ब्रिज बोलने का उसे. ओके, फिर किस में आ गया ये? ये सॉल्यूशन में आ गया, तो हम यहाँ पे ये जो हिस्सा है वो उसे इन्वर्ट करके लिखेंगे. सो FeSO4 इट इज इन एक्वियस, ये एक्वियस स्टेट में है, फिर से सिंगल वर्टिकल लाइन, एंड देन Fe का रॉड है सॉलिड स्टेट में, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज. So this is the representation of cell. Okay, so now I will show the demonstration of this. This is your potentiometer. Okay, by using that you have to determine the electrode potential. So resources required for today's experiment is that, see here, you can see this 200 ml beaker. Okay, this is your zinc electrode. Is it visible to you? Zinc electrode. This zinc electrode is dipped in its own salt solution. Own salt solution बोले थे हमने, क्या लिया है इस बीकर में? ए जिंक का ही salt solution, that is ZnSO4, zinc sulfate लिया है, उसमें ये zinc का rod dip किया है. और ये दूसरा बीकर लिया है, ये दूसरे बीकर में जो लिया है ये iron, ये iron के rod दिखाई देता है, ये iron का rod, और वो उसके ही salt solution में बोले तो FeSO4 में हमने क्या किया है? Dip किया है. Okay, now यू कैन सी दिस. ओके, आपको ये दिखाई देते है इनवर्टेड यू शेप्ड, ये यू शेप्ड है, यू शेप बोले तो ऐसा बोले तो यू शेप होता है, ये उल्टा है, इसलिए हमें क्या बोलना है? इसे इनवर्टेड यू शेप्ड ग्लास ट्यूब है ये. ओके,
इसे क्या है, इसका नाम क्या है, इसे बोलते हैं सॉल्ट ब्रिज. ओके, और इसमें जो सॉल्यूशन दिखाई देता है, इज इट विजिबल टू यू, दिखाई देता है ये सॉल्यूशन, ये कौन सा सॉल्यूशन है, इसमें अगर अगर जेल फिल किया है. आप इसमें केसीएल भी डाल सकते हो, लेकिन हमने क्या लिया है यहाँ पे, इंस्टेड ऑफ केसीएल वी हैव यूज्ड द अगर अगर जेल. ओके, एंड व्हाट इज द रोल ऑफ दैट सॉल्ट ब्रिज, आई विल से यू. ओके, नाउ व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू यूज दिस पोटेंशियोमीटर. एक्चुअली दिस इज द मल्टीमीटर. ओके, दिस इज कॉल्ड द मल्टीमीटर. व्हाई मल्टी, मल्टी मीन्स इट इज हैविंग द मल्टी फंक्शन. यू कैन मेजर द पोटेंशियल ऑल्सो, you can measure the current also, sorry, resistance. You can see the symbol of ohm here, so you can measure the resistance here, you can measure the current, AA ampere, micro ampere, milli ampere. So it is having multifunction, that's why it is called the multimeter. Okay, now you can see the three holes are here. Okay, three holes are here. When you are using this multimeter as a ammeter, current measure karna hota hai, to kya karne ka hai, ये जो रेड वाली वायर है, ये ऊपर के सॉकेट में आपको क्या करने का है, इंसर्ट करने का है. व्हेन यू हैव टू यूज एज अ पोटेंशियोमीटर और रेओस्टेट और रेजिस्टेंस मेजर करने का हो, तो क्या सेकंड इसमें आपको क्या करने का है, इसे रेड वायर जो है सेकंड होल में इंसर्ट करने वाले हो. और नेगेटिव जो होता है हमेशा बॉटम को दिखाई दे रहा है आपको, ये ब्लैक की वो कॉमन को रहती है, हमेशा नेगेटिव ब्लैक वायर यू हैव टू इंसर्ट एट द बॉटम ओनली. Now in this experiment we are using this multimeter as a potentiometer. Now so potentiometer हमें use करना है तो कौन से first वाले hole में insert करेंगे या second में, so we have to add here in the second socket. Okay, is it clear? Now see here, here potential हमें measure करना है, तो हम मैंने ये 20 hole पे क्या कर दिया, set कर दिया है. Okay, now we will see the connections. Okay, देखिए मैंने क्या बोला था, हमने board पे लिखा था, ये जो है जिंक, जिंक जिंक सल्फेट में डाल रहे. ओके, दिस इज जिंक इलेक्ट्रोड, इट इज डीप्ड इन जिंक सल्फेट, इस पे ऑक्सीडेशन, तो ये क्या होता है, इस पे नेगेटिव चार्ज है. तो देखिए मल्टीमीटर को नेगेटिव के कनेक्ट किया है हमने, दिखाई देता है ब्लैक वायर जो है, दिस इज दिस ब्लैक वायर नेगेटिव, ये कॉमन को जाएगी, और ये आयन जो है, आयन पे पॉजिटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव चार्ज हमने क्या किया है, इसमें होल्ट मीटर सेकेंड होल में हमने ये इंसर्ट कर दिए. नाउ देखिए अब हमारे क्या आता है, पोटेंशियल क्या सेल, और ये जो सॉल्ट ब्रिज है उसका यूज क्या है, मैं आपको बोल देती हूँ. ये जो यहाँ पे ऑक्सीडेशन होगा, बोले तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन लूज हो गए, ऑक्सीडेशन बोले थे व्हाट, इट इज द लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन. ओके, व्हेन इलेक्ट्रॉन्स आर लॉस्ट हियर, मींस व्हेन जिंक अंडरगोज द ऑक्सीडेशन, इट गोइंग टू लूज द इलेक्ट्रॉन, एंड दैट इलेक्ट्रॉन्स दे आर कमिंग इन दिस सोल्यूशन via this salt bridge. Okay, so what is the use of that salt bridge, it is going to transfer the electron from that, what to say, anode to cathode. Ise jo jis pe oxidation hota hai na, us electrode ko kya bolte hai, anode bolte hai, aur jis pe reduction hote hai, ye ion pe kya hota hai, reduction hota hai, ise bolte hai cathode. So electron kya ho rahe, anode se cathode ke paas aa rahe, kaise aa rahe, ये वाया दिस सॉल्ट ब्रिज. मैं ये सॉल्ट ब्रिज रिमूव कर दूंगी तो यहाँ पे आपको पोटेंशियोमीटर में रीडिंग नहीं दिखाई देगा. यू कैन सी नाउ आई एम गोइंग टू रिमूव दिस. ओके, मैंने ये निकाल दिया, तो देखिए जीरो हो गया, दिखाई देता है. अब मैं इंसर्ट कर देती हूँ तो इट इज गोइंग टू शो यू सम रीडिंग. सी हियर, यस, इन पोटेंशियोमीटर इट इज, और इट इज मल्टीमीटर, इट इज शोइंग द रीडिंग 0.38. ओके, सो वेयर टू राइट दिस रीडिंग, कम इन योर मैनुअल. ओके, ये ऑब्जर्वेशन टेबल में देखिए हमें ये रीडिंग लिखने के हैं. आज का जो टेम्परेचर है, द टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर जो है, दैट इज द 27 डिग्री सेल्सियस इज द रूम टेम्परेचर. यहाँ पे दिखाई दे रहा है ऑब्जर्वेशन में, थ्योरेटिकल वैल्यू ऑफ रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ जिंक उन्होंने दे दिया है हमें, -0.76 दे दिया है. और आज का जो आया इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ सेल, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ सेल बोले तो क्या होता है, इट इज नथिंग बट द रिडक्शन, ई रिडक्शन प्लस ई ऑक्सीडेशन, मीन्स जिंक का और आयन का दोनों का मिलकर हमें, मिलके हमें जो मिलता है, जो पोटेंशियोमीटर में दिखाई देता है, कितना आया था हमारा, ये रिंग कितनी थी हमारी अभी, 0.38 होल्ड. ओके, सो ये हमें इतने रीडिंग मिले, तो बाद में इसके हमें कैलकुलेशन करने का है. ओके, दैट पार्ट आई विल कवर इन द प्रैक्टिकल. यस, ओके, जैसे मैंने आपको बोला ये जिंक जो है क्या, किस कौन सी रिएक्शन होती है जिंक के इलेक्ट्रोड पे,
ऑक्सीडेशन रिएक्शन बोलते हैं, और जिस पे ऑक्सीडेशन रिएक्शन होती है उसे कौन सा इलेक्ट्रोड बोलते हैं, उसे एनोड बोलते हैं। ये जो है इस पे रिडक्शन रिएक्शन होती है और इससे हम बोलने वाले हैं कैथोड। सो ये एनोड है और ये कैथोड है। एनोड पे कौन सा चार्ज आता है, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आता है, तो कैथोड पे कौन सा पॉजिटिव चार्ज। ओके, और हमेशा याद रखना क्या होता है, जिंक इलेक्ट्रोड इट अंडरगोज द ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन बोले तो क्या, ये जिंक का रॉड है आपको दिखाई देता है, उसकी साइज टाइम निकल जाएगा तो ये नीचे वाला साइज कम होते होते जाएगी इसकी। ओके, इसकी साइज कम होते जाएगी बोले तो क्या, मेटल जो हो रहा है क्या हो रहा है, डिके हो रहा है, डिस्ट्रक्ट हो रहा है। तो इसका मीनिंग क्या है, इसका कोरोजन हो रहा है। सो रिमेम्बर, जो एनोड होता है जिसपे ऑक्सीडेशन रिएक्शन होती है उसका क्या होता है, हमेशा डिके होता है, डिस्ट्रक्शन होता है। मीन्स ये जिंक है इसका क्या होता है, कोरोजन होता है। ओके, और ये जो दिखाई दे रहा है ये कॉपर सॉरी आयन का जो मेटल रॉड दिया दिखाई दे रहा है इसे, ये हम क्या करके यहाँ पे यूज करें, कैथोड करके यूज करें। कैथोड पे कौन सी रिएक्शन होती है, रिडक्शन रिएक्शन होती है। तो ये क्या होता है, यहाँ पे जो ये फीस है उस पे जाके यहाँ पे जमा हो रहे हैं, आपको दिखाई देता होगा ब्राउनिश कलर का इस पे जो है ना डिपॉजिट हो रहा है, तो यहाँ पे उसका कोरोजन नहीं हो रहा, मेटल उस पे जाके डिपॉजिट हो रहा है। इसका मतलब है वो क्या हो रहा है, कोरोजन नहीं तो प्रोटेक्शन। सो ऑलवेज रिमेम्बर, कैथोड का क्या होता है, प्रोटेक्शन होता है, और एनोड का कोरोजन होता है। ओके, समझ में आया। अभी फिर से थोड़ा सा लास्ट में एक्सप्लेन करते वक्त बचा था, ये जो दिखाई देते हैं ये वायर क्रोकोडाइल जो इसकी क्लिप है ये, इसे बोलते हैं कनेक्टिंग वायर्स, और ये क्रोकोडाइल जैसा सेप होता है तो इसे क्रोकोडाइल क्लिप बोलते हैं। आगे हमने क्रोकोडाइल क्लिप करके यूज करके इसे कनेक्ट किया है। ओके, सो दीज आर द कनेक्टिंग वायर्स एंड दिस इज क्रोकोडाइल क्लिप, दिस इज योर मल्टीमीटर। ओके, सो दिस इज होल असेंबली ऑफ अवर एक्सपेरिमेंट। ओके, नाउ यू कैन सी होल असेंबली। दिस इज विच चार्ज इज ऑन कैथोड, पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव को कनेक्ट किया है हमने, ये रेड वायर है तो पॉजिटिव, नेगेटिव ब्लैक वायर से हा? ये एनोड है, एनोड को नेगेटिव चार्ज होता है। सेल को कैसे रिप्रेजेंट करने का वो भी मैंने बोर्ड पे बता दिया था। ओके, दिस इज ऑल अबाउट द टुडेज प्रैक्टिकल। ओके, थैंक यू।